नमस्कार दोस्तों, मैं प्रवीण कुमार। आज आप लोगों को भारतीय रेलवे जोनों के बारे में बताऊंगा, जो इस प्रकार हैं। उत्तर रेलवे का मुख्यालय दिल्ली, पूर्वी रेलवे का मुख्यालय कोलकाता, चेन्नई, दक्षिण रेलवे का मुख्यालय चेन्नई और पश्चिम रेलवे का मुख्यालय चर्चगेट मुंबई है। अब सेंट्रल रेलवे का मुख्यालय छत्रपति शिवाजी टर्मिनल। अब इसके मध्य के बारे में बताऊंगा। उत्तरी मध्य रेलवे का मुख्यालय इलाहाबाद, पूर्वी मध्य रेलवे का मुख्यालय हाजीपुर और दक्षिणी मध्य रेलवे का मुख्यालय सिकंदराबाद और पश्चिमी मध्य रेलवे का मुख्यालय जबलपुर। अब ये चारों कोना वाला बताएंगे। उत्तर पश्चिम रेलवे का मुख्यालय जयपुर, उत्तर पूर्वी मध्य रेलवे का मुख्यालय गोरखपुर, दक्षिण पश्चिम रेलवे हुबली एंड दक्षिण पूर्वी का मुख्यालय कोलकाता और दक्षिण पूर्वी मध्य रेलवे का मुख्यालय बिलासपुर है। अब तटीय क्षेत्र में जितने भी मुख्यालय हैं उसके बारे में। दक्षिण तटीय मुख्यालय विशाखापट्टनम और पूर्वी तटीय क्षेत्र का मुख्यालय भुवनेश्वर है। एक और है पूर्वी सीमांत रेलवे मुख्यालय है जो मालेगांव गुवाहाटी है।